हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कीबोर्ड से टाइपिंग करने पर किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर जी बोर्ड को खोजना है। तो कीबोर्ड का नाम जी बोर्ड से होता है, तो देखिए यहाँ पर आ चुका है। इस ऐप पर हम क्लिक करते हैं, जी बोर्ड नाम का ऐप है। अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ऐसा करने से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब फिर से सेटिंग्स में जाना है और नीचे आना है। देखिए नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जीबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर टेक्स्ट करेक्शन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए ऑटो करेक्शन ऑन है, इसे आपको बंद कर देना है। इसे बंद करने से क्या होगा, देखिए क्या होता है, अगर हम कीबोर्ड से कुछ टाइप करते हैं और जैसे ही स्पेस दबाते हैं तो अपने आप ही वर्ड चेंज हो जाता है, तो वो सेटिंग बंद हो जाएगी। अब आप जो लिखेंगे वही लिखकर आएगा। तो अब हम देखिए बैक आते हैं, जो भी प्रॉब्लम थी सब सही हो चुकी है। अब आप टाइपिंग करेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, इस तरह आप सही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।